क्या आप जानते हैं कि वर्ल्ड की फर्स्ट नाइट सफारी किस कंट्री के जू में स्टार्ट की गई थी? हमको नहीं पता, हमको कुछ नहीं पता। में 1994 में सिंगापुर के मंडी में जू को फर्स्ट नाइट सफारी के लिए ओपन किया गया था। ये नाइट सफारी लोगों को इतनी ज्यादा पसंद आई कि पहले ही ईयर में टोटल 760,000 विजिटर्स ने जू को विजिट किया। इसको बनाने में 63 मिलियन सिंगापुर डॉलर का खर्चा हुआ और ये जू टोटल 86 एकर्स में फैला हुआ है। इस नाइट सफारी में 100 स्पीशीज के अप्रॉक्स 900 एनिमल्स हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बात तो सही है।